الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرض والصلاة والسلام على من كان نبيا وعدت بين الماء والتين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأولياء أمته وعلماء أهل سنته أجمعين. قال تعالى في القرآن المجيد: وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. صلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبي. उनकी महक ने दिल के ऊंचे खिला दिए हैं। उनकी महक ने दिल के ऊंचे खिला जिस राह चल दिए हैं ऊंचे बसा दिए हैं। जब आ गई है जोश रहम जलते बुझा दिए हैं रोते हंसा दिए हैं। जलते बुझा दिए हैं रोते हंसा दिए हैं। उनके निसार कोई कैसे रंज में हो जब याद आ गए हैं सब गम भुला दिए हैं। जब याद आ गए हैं सब गम भुला दिए हैं। एक दिल हमारा तुमने तो चलते फिरते मुर्दे जिला दिए हैं। तुमने तो चलते फिरते मुर्दे जिला दिए हैं। मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए हैं। दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए हैं। और मैं इस शेर को ऐसे पढ़ता हूँ मुल्क के सुखन की
شاہی تم کو رضا مسلم جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں ان کی مہک نے دل کے اونچے کھلا دیے ہیں نہایت ہی قابل احترام سادات کرام بالخصوص قبلہ پیر سید مدثر حسین شاہ صاحب اور اسٹیج کی زینت سادات کرام علماء ذیل احتشام نعت خوانا نے شیریں لسان میں دعا گوں اللہ تعالیٰ صاحب اس کے درجات کو بلند فرمائے اور ہم سب کا آنا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ ہمارے شہر سیالکوٹ کی بڑی علمی اور روحانی شخصیت گزرے ہیں قبلہ پیر سید نذیر حسین شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ۔ آپ فرمایا کرتے تھے جب بھی کوئی محفل سجاؤ کوشش کرو تین ہاتھ سے خالی نہ ہو۔ نمبر ون، محفل علمی ہو۔ نمبر دو، محفل روحانی ہو۔ نمبر تین، محفل فکری ہو۔ جس محفل میں یہ تین رنگ نہ ہو اس میں کچھ اور رنگ ہوتا ہے۔ واصف علی واصف نے بڑے کمال درجے کی بات لکھی، اگر آپ سمجھیں یہ جتنے آپ سن رہے ہو نا میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ حضور کا ذکر نہ ہماری سماعتوں کا محتاج ہے نہ ہماری تعداد کا محتاج ہے۔ اقبال نے کہا دست میں دامن کے حصار میں میدان میں ہے، بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے، چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے، پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے، چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے، رفعت وارفانہ اللہ کا ذکرک دیکھے۔ کہتا ہے جب تھا بھی نہ تھا اس وقت بھی جس کا ذکر تھا نا اس کو محمد مصطفیٰ کہا جاتا ہے۔ واصف علی واصف نے ایک جملہ لکھا، اس کو محسوس کیجئے گا۔ واصف علی واصف نے کہا دست میں دامن کے سار میں میدان میں ہے، بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے، چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے، پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے، چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے۔ پتہ ابد کیا ہے؟ جس کی کوئی حد نہ ہو۔ فرمایا مصطفیٰ کا ذکر حد کے لیے نہیں ہے، یہ ہمیشہ کے لیے۔ چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے، رفقت وارفانہ اللہ کا ذکرک دیکھے۔ جب کچھ نہ تھا، جب تھا بھی نہ تھا اس وقت بھی جس کا ذکر تھا اس کو احمد مجتبیٰ کہا جاتا ہے، محمد مصطفیٰ کہا جاتا ہے۔ آپ جتنے آئے ہو خدا کا واسطہ ہے۔ دیکھو میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں نا میرا دل تھا، میں کہا یار ہر بندے کی ایک محبت ہوتی ہے، وہ کہے گا پتا نہیں، کیونکہ عاجزی کے اندر بھی بڑا دکھاوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو بس آپ اگر توجہ سے میری گفتگو سن لو گے نا، خدا کی قسم میرے آنے کا مول پڑ جائے۔ کوئی یہاں پہ 7 بجے آیا ہوگا، کوئی 4 بجے آیا ہوگا، میں آپ کے شہر کے اندر نا صبح 10-11 بجے کا آیا ہوں، اور چونکہ سادات تھے یہاں پہ بیٹھے ہوئے اس لیے حضرت میں چپ کر کے بیٹھ گیا۔ کیوں مجھے جو کہا گیا، کیونکہ سادات جو ہے نا، یاد رکھنا ہم لوگوں نے نا یہ بھی ایک ونڈ کر رکھی ہے، جیڑا سید لینڈ کروزر سے اترے اس کی بہت عزت ہے، جیڑا بندہ ریڑی والا ہو سید ہو ہے اس کو کوئی پوچھتا نہیں ہے۔ یاد رکھنا ریڑی والا بھی ہے، اس کی رگوں کے اندر بھی علی کا خون ہے، لینڈ کروزر سے اترنے والا بھی ہے اس کی رگوں کے اندر بھی علی کا خون ہے۔ ہم یہ دیکھ کے عزت نہیں کرتے، مال کس کے پاس ہے، میں اپنی عادت نہیں ہے۔ ہمارے بڑے تو کہا کرتے تھے، آپ نے دیکھا میں یہاں پہ آ کے ایسے بیٹھ گیا ہوا تھا، کیونکہ کسی کی نگاہ میں آنا کمال نہیں ہوتا، حضور کی نگاہ میں آنا کمال ہوتا۔
समझ आ रही हो कि नहीं? अल्लाह या रसूल अल्लाह या बुआ, अभी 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 तकरीर शुरू नहीं हुई, ये दूसरा नारा है। अल्लाह के बंदो, आप क्या समझते हो कि हुजूर अलैहिस्सलाम के जिक्र के अंदर असर कोई नहीं? ये भी कुछ नहीं है, ये तो दूसरा नारा शुरू हुआ है। मौलाना रूम ने लिखा मसनवी के अंदर, कहती है मजनूना रेत पे बैठ के ना लिख रहा था लैला, जुबान से कह रहा था लैला, काफी देर तक एक बंदा देखता रहा, उसने कहा तू कहता है लैला, लिखता है लैला, तुझे क्या मिलता है? उसने कहा तू क्या जाने, लैला मेरी महबूबा का नाम है, जब मेरे लबों पे लैला का नाम आता है तो मुझे सुकून मिलता है। रूबी कहते हैं मजनू के लबों पे लैला का नाम आए तो सुकून मिलता है, गुलाम के लबों पे हुजूर का नाम आए तो सुकून मिलता है। ये वो ज़ौक है दोस्तों जो लोग खत्म करना चाहते हैं। मुझे बड़ा दुख होता है जब हमारा मुकर्रर आके आधा घंटा तो तरले डालता रहता है, हाथ चुको आंखों सुभान अल्लाह, हुजूर दा जिक्र जेड़ा वे वो सुन के जे चस ना आए तो फिर उसे गौर करना चाहिए ना कि अंदर क्या है, महसूस करना जरा। ये जो रंग है ना, अब तो हजरत वादा कहता हूं हमारे जो बुजुर्गाने दीन थे वो अच्छे वक्तों में दुनिया से चले गए, अच्छे वक्तों के अंदर। ये कड़ा वक्त है, चौदहवीं सदी है, चौदहवीं सदी, अभी तक ये मसला ही नहीं हल हो पाया कि अंगूठे चूमने चाहिए कि नहीं चूमने चाहिए। इस कौम को आपने मनवाना है, छोड़ो अपनी चीजों को, फला नहीं मानता, फला नहीं मानता, जेड़ा मनेगा ओदा बेड़ा पार। ये लोग गिबला बगदादी साहब तकरीर कर रहे थे ना, वो जेलमी ये जेलमी वो जेलमी ये, मैं खुदा की कसम कभी मैं सोचता हूं मैं क्या उदा एक क्लिप सुन के तुम्हारा दिमाग खराब हो जाता वे, अगर दज्जाल आ गए इस दौर के अंदर तो 24 करोड़ आवाम में जाना किथे? ये तुम लोगों का कीदा है, ये 5 मिनट के अंदर बदल जाते हो, तुम्हें जमात अली शाह पे यकीन नहीं है, अल्लाह के बंदो सिद्दीक भी हमारे हैं, अली भी हमारे हैं। मैं सिर्फ एक बात आपके सामने करने लगा हूं, तवज्जो से सुनना। इमाम रब्बानी का पता है, आला हजरत 100 साल के मुजद्दिद है, इमाम रब्बानी 1000 साल के मुजद्दिद है। और इमाम रब्बानी जैसे बंदे ने लिखा, इमाम रब्बानी फरमाते हैं वली वो बनता है, ये तवज्जो बड़ी खुदा का वास्ता है, कोई भी आए ना इधर मेरी तरफ देखना। इमाम रब्बानी ने लिखा वली वो बनता है जिस पर मोर मौला कायनात लगाते हैं। ये जो मैं बात करने लगा हूं तवज्जो से सुनना, सुनियो, अली को मानना और है, अली को मानना और अली की मानना और है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया, गुले गुलशन अली, फखर सादात, आले नबी, औलादे अली, हजरत पीर सैयद मोहम्मद हारून शाह साहब बुखारी, दामत बरकातुल कुदसिया, आस्थाना अलिया बोखन शरीफ से आपकी तशरीफ आवरी हुई। मैं शाह जी को वेलकम पेश करता हूँ, अहलम वसलम मरहबा। शाह जी आ गया, तवज्जो है आपकी, स्टूडेंट्स का पढ़ने को दिल ना करे, उस्ताद कहते हैं फिर किताब बंद करो फिर कल ही पढ़ांगे। ये हुजूर का जिक्र जो है ना, ऐसे नहीं तुम इधर उधर देखो तो बंदा तो सुनाई जाए, इसकी बड़ी कदर है। ये तो बारिश हो रही थी ना, तो मैंने देखा कुछ लोग उठ के ना तो वो अंदर की तरफ जा रहे थे, मैं कहा मैं कुर्बान ना जाऊं सहाबा के इश्क के ऊपर जिन्होंने तलवार के नीचे सारा है फिर भी जिक्र मुस्तफा किया।
इसलिए दोस्तों इन चीजों से बाहर निकलो, ये जिन चक्रों के अंदर हम पड़ चुके हैं ना, याद रखना अगर आप लोगों का यही हाल रहा ये गुलशन तबाह हो जाएगा, ये गुलशन बर्बाद हो जाएगा। जो बात मैंने की है अगर ये बात आपको समझ में आ गई सारी जिंदगी के लिए अकीदे की हिफाजत रहेगी। इमाम रब्बानी फरमाते हैं वली वो बनता है जिस पर मोर मौला कायनात लगाते हैं। और पता जेड़ा जुमला उन्होंने लिखा है तवज्जो रखो, फरमाते हैं सिर्फ इस उम्मत के अंदर नहीं पिछली उम्मतों में भी अल्लाह ने उसको मकाम वलायत अता किया है जिस पर निगाह फैज मौला कायनात ने फरमाई है। ये इमाम रब्बानी ने बात लिखी है सिर्फ इस उम्मत के अंदर नहीं पिछली उम्मतों के अंदर भी। अब दोस्तों हर बंदा इस बात को मानता है वली वो बनता है जिस पर मोर मौला कायनात लगाते हैं। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं दाता साहब सुनी खाजा साहब पीर मेरे अली शाह साहब, ए अली पाक ने सारियां मोरा सुनिया नु क्यों लाइया ने? वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आप जीते रहो। कभी सोचा है आपने? उसकी वजह ये है अली को माना भी है अली की मानी भी है। ये जो मैं कह रहा था ना, ये जो जोक है सिर्फ वो इसको खत्म करना चाहते हैं। मैं तकरीबन एक साल अमेरिका के अंदर रह के आया हूँ, उनको हमारी नमाजों से खतरा नहीं है। अगर नमाजों से खतरा होता वो एक मस्जिद अमेरिका में ना बनने देते। रोजों से खतरा नहीं, खतरा होता वो मुसलमानों को रोजे ना रखने देते। खतरा किस बात से? ये जब तुम्हारे नबी की बात आ जाए तो तुम ये नहीं कहते अब किसी का इतबार नहीं किया जाएगा, सब कुछ मदीने वाला है। ये वो जज्बात है जिससे खतरा है। अब ये जज्बात सिद्दीकी अकबर से चले, फारूक़ आज़म से चले, उस्मान गनी से चले, मौला कायनात हज़रत अली अल-मुर्तज़ा से चले, ये फैज चलता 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 इमाम मालिक तक आया। और अगर मैं आपको ये बात सुना दूं ना इस फैज के सिर्फ एक रंग की, फिर आप सोचना अगर इमाम मालिक जैसा बंदा इस दौर के अंदर होता तो क्या वो जेलमी जैसे लोगों की बकवास से बच पाता? सिर्फ एक लम्हे के लिए सोचना, मदीने का कांटा इमाम मालिक के कदमों में लगता है, कांटे को नहीं निकालते, कांटे को नहीं निकालते। किसी ने कहा तकलीफ से चलते हो, निकालो। इमाम मालिक कहने लगे ये कदम में आया है, इसकी जगह तो दिल में है। इसकी जगह किधर है? जितने स्टेज पे बैठे उलमा हैं सदाते इकराम मैं आपकी तवज्जो चाहूंगा। इमाम मालिक फरमाते हैं, पता है इमाम मालिक कौन है? किसी ने पूछा हुजूर से इतना प्यार किया है मिला क्या है? कहते हैं कोई रात ऐसी नहीं गुजरती जब हुजूर अपना दीदार नहीं करवाते हैं। बारगाह रिसालत के अंदर इतने मकबूल है और कोई फल तड़ल नहीं, 40 साल हुजूर के रोजे के सामने दरसे हदीस दिया है। सुनो ये टगे टगे के लोग आके बातें करते हैं, इमाम मालिक जैसा बंदा कहता है इस बात पे आप ना बोले तो यकीन जानो कंजूस ठहरोगे। इमाम मालिक ने कल कियामत वाले दिन अगर अल्लाह ने पूछा लेके क्या आया है, कहते हैं मदीने के कांटे को पेश करूंगा। आप अभी भी नहीं समझे? वो यार 40 साल जिसने दरसे हदीस दिया हो, नमाजें पढ़ी हो, कुरान पढ़ा हो, रोजे रखे हो, कहते हैं जब रब पूछेगा ना लेके क्या आया है, ये मदीने का कांटा। हुन मैनू दसो इमाम मालिक जैसा बंदा ऐसे दौर च होंदा इन पकड़ बकवास करने वालों से महफूज रहना था? अगली बात सुनो जरा, कहते हैं मुझे उम्मीद नहीं यकीन है। ये जुमले महसूस करना, कहते हैं उम्मीद नहीं यकीन है, इस कांटे की वजह से अल्लाह ताला मेरी बख्शिश फरमा देगा। ये रहा अगर आप अभी तक रहोगे ना, अब पूरा कुरान पढ़ो, मुझे ये रंग दिखाओ। अब मैं देखूंगा कि कौन समझता है बात को। इसलिए बाबा रिजवी साहब फरमाते थे हुजूर को इश्क जड़ा है ना पूछ पूछ के नहीं करना, हुजूर नाल इश्क पूछ पूछ के नहीं।
अनेवा। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। तवज्जो रखो जरा, ये एक रंग है, अभी मैं आपको आगे बताता हूं। ये बंदा वो है मस्जिद नबवी शरीफ में, ये जेल भी तो आज की पैदावार है ना। कहता है बाबे शह कोई नहीं, मैं कहता तेरा पियो शह कोई नहीं, ता तेरे जैसा चम छड़े आए। ओए अगर बाबे का पूछना है तो मैनू दिन चिश्ती से पूछो दाता नहीं जी मेरी क्या है। बाबे को बाबा पहचानता है, बे बाबा नहीं पहचानता। जिसका भी बाबा, जिसका अपना बाबा कोई ना हो, आप मेरी बात नहीं समझ रहे। जिसका अपना ही बाबा कोई ना हो, वो क्या जाने दाता साहब क्या है, वो क्या जाने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती क्या है। इमाम मालिक जैसा बंदा, ये आपको कैफियत इसलिए बता रहा हूं, फैसला आप करना, इस जोक पे रहना है या उस जोक की तरफ जाना है जिस जोक की तरफ तागूती कुव्वतें हमें लेके जाना चाहती हैं। मदीना पाक की जो पुरानी इमारतें हुआ करती थी ना, इमाम मालिक उसको चूमा करते थे। ये जुमले मैं इसलिए होली बोलने लगूं, आप समझो इस चीज को। किसी ने पूछा ये क्यों करते हो, कहते हैं हो सकता है, एक होता है हुआ है। फरमाया हो सकता है अंदेशा है, हुजूर गुजर रहे हो कभी वजूद लग गया हो सकता है। अब सुनो, वो जो सवाल करने वाला था ना, उसने कहा ये द्वारों के साथ लग के चलना ये बच्चों का काम है, बच्चे चलते हैं ना, बड़े तो नहीं चलते, तो हुजूर का वजूद कैसे लग गया। अब जवाब देने वाले इमाम मालिक थे, ये जौक जिस दिन आप बेदार हो गया, सुनियो सुनियो खोया हुआ वकार वापस आ जाएगा। सुनो इमाम मालिक ने क्या कहा, इमाम मालिक कहने लगे चलो हुजूर का वजूद न लगा हो सकता है कभी हुजूर गुजर रहे हो, हुजूर की निगाह ही पड़ गई हो। अगली बात सुनो, अभी आप उस लेवल तक आए नहीं जिस लेवल पे मैं आपको लाना चाहता हूं। ये आखिरी लम्हात है, अपने जोक का इजहार करते हुए बताओ कि मुस्तफा के गुलाम बैठे हैं, यही जोक रखने वाले बैठे हैं। आज भी मदीने के पत्ते पत्ते से प्यार है, आज भी मदीने के कांटों से प्यार है, आज भी मदीने के कुत्तों से प्यार है। पता है उसने क्या कहा, उसने कहा आप लोग ही बयान करते हैं हुजूर जब चलते थे नजरें तो नीचे हुआ करती थी, ते फिर नजर ते नाना कदी पई होएगी। इतनी मोहब्बत का इजहार करना, मुझे पता लगे जागते हुए सुन रहे हो। इमाम मालिक कहने लगे चलो हो सकता है नजर ना पड़ी हो, कभी हुजूर गुजर रहे हो इसी ने हुजूर को देख लिया हो। याद रखना मेरी बात, पढ़े बगैर अपने अकीदे से रूगर्दानी ना करना। ये देखो, मुझे अफसोस भला किस चीज का होता है, हमारी कौम इस चीज को बर्दाश्त कर गई है। कोई बंदा हुजूर के बारे में बकवास करे ना, अगर बर्दाश्त ना किया होता ये बगैरत अभी ये जेल के पीछे होता। एक ये है, अब देखो केड़ा नौजवान है, मुझे पिछले दिनों एक बंदा कहने लगा, वो कहता जी सबके पीछे नमाज क्यों नहीं पढ़ते, कोई माई का लाल खड़ा हो मैं उसके पियो को गाली निकालता हूं, वो मेरे पीछे नमाज नहीं पड़ेगा। तो जरा सजीवियत मनु गाल के देने पीछे नमाज पढ़ी है, कौन सी बात करते हो। आला हजरत फादर बरेलवी ने ये बात लिखी, फरमाते हैं हमने सहाबा को भी माना है तो मुस्तफा की वजह से माना है, हमने आल को भी माना है तो मुस्तफा की वजह से माना है। ये मैं आपको अकीदा अहले सुन्नत बताने लगा हूं, ये जुमले ऊपर से ना गुजारना। एक तो ये है ना नबी शाह, इसका मतलब क्या, पिछले दिन कहता है वो जो इसहाक साहब थे ना, वो तो वो सही बड़ी अच्छी बात करते थे, जब तौहीद बयान की जाएगी तो फिर सबकी तौहीन जो है वो ऑटोमेटिक हो जाएगी। अंदाजा करो जे हो जे आबू ओह जी औलाद, डूब के मर जाना चाहिए। अब ये सुनना कि अकीदा सुन्नत, हमारे चलाकायद पढ़ के देखो, हमारे बुजुर्गों ने लिखा मोहम्मद मुस्तफा अल्लाह के नाइब मुतलक है, रब ने इख्तियार ये दिया है। मैं उलमा की तवज्जो चाहूंगा, रब ने इख्तियार ये दिया है
जिससे जो चाहे ले ले, जो चाहे दे ले। आप नहीं समझे इस चीज को। हुजूर की जात पे ना लफ्जों में कलाम नहीं हो सकता। सिर्फ इस चीज को समझना, हुजूर की अदाएं भी अगर कोई समझ जाए ना, ये बहुत बड़ी बात है। अदाएं समझ जाए जिंदगी लगाकर, आप अंदाजा करो ना। तवज्जो है आप बात। हजरत अली मुर्तजा शेर खुदा रजी अल्लाह तआला ने असर जब आपकी कजा हो गई, सूरज गुरूब हो गया, नबी पाक अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया, अली क्या हुआ है? या रसूलल्लाह, इश्क ने गवारा नहीं किया कि आपके आराम में खलल आए, इसलिए हमने नहीं उठाया। उलमा फरमाते हैं हजारों फरिश्ते ना मशरिक से मगरिब की तरफ सूरज को लेके जाते हैं। हजारों फरिश्ते, हुजूर किधर है? जमीन पर। सूरज किधर है? पहले पे नहीं, दूसरे पे नहीं, तीसरे चौथे आसमान पर है। तवज्जो रखना। हुजूर ने ना नीचे खड़े होके कहा, आ जा। आप क्या जानो? आपको ये बताओ, F-16 कितनी स्पीड पे जाता है, F-17 कितनी स्पीड पे जाता है? ये जो मैंने बात कही है, आप इतनी बड़ी बात अजम कर गए हो। अल्लाह के बंदो, हजारों फरिश्ते जिस सूरज को लेकर मशरिक से मगरिब की तरफ जाते हैं, मेरे मुस्तफा ने सिर्फ ऐसे कहा, आ जा फरमाया। जिनके इशारे में इतनी कुव्वत है, उनकी जात का अंदाजा कौन लगा सकता है? आला हजरत ने ऐसे नहीं कहा, जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, तहन्ने सुबह तुम्हारे लिए, हमारे जहां तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए, फरिश्ते खत्म, रसूले खशम, तमामे उमम, गुलामे करम, वजूदो अदम, हुदूसो कदम, जहां में आया तुम्हारे लिए, कलीबो नजी, मसीहो सफी, खलीलो रजी, रसूलो बनी, अतीको वसी, गनीयो अली, सनाकी सुबह तुम्हारे लिए, रसालत कुल, इमामत कुल, हुकूमत कुल, वलायत कुल, खुदा के यहाँ तुम्हारे लिए, तुम्हारी चमक, तुम्हारी धमक, तुम्हारी झलक, तुम्हारी महक, जमीन फलक, रसा को समक, रसी का निशान तुम्हारे लिए, वो कंजे नहा, ये नूरे फशा, वो किन से आया, ये बस में फका, ये हर तो जा, ये बागे जना, ये सारा समा तुम्हारे लिए, जहूरे नहा, क्या में जहा, रुकुए महा, सुजूदे शहा, नियाजे यहा, नमाजे वहा, ये किसके लिए? या रसूल अल्लाह, तुम्हारे लिए, अपने सर को उठाओ, ये शमसो कमर, ये शामो सहर, ये बरगो शजर, ये तागो सफर, ये ताजो कमर, ये हुक्मे रवा, तुम्हारे लिए सहाबे करम रवाना किए, के आपे नाम जमाना पिए, जो रखते थे हम वो चाक सिए, ये सितरे बता तुम्हारे लिए, लाओ कोई माई का लाल, कहते हैं जना में चमन, चमन में समन, समन में बपन, बपन में दुल्हन, सदाए मिहन, बे ऐसे मिनन, ये अमनो अमा तुम्हारे लिए, खलीलो नजी, मसीहो सफी, सभी से कहीं कहीं भी बनी, ये बेकमरी के हल्क फिरी, कहां से कहां तुम्हारे लिए, हाथ उठाना जरा, इशारे से चांद को चीर दिया, इशारे से चांद को चीर दिया, डूबे हुए खून को फेर दिया, ये हुए दिन को असर किया, ये ताबो तबाह तुम्हारे लिए, इन सारे जुमलों का खुलासा जहूरी साहब ने बयान किया, कहते हैं दुनिया थे किसे भी शायदा साया ना होंदा, जे रब ने आया ना होंदा। तवज्जो है आप अहबाब की? ये जो मैं बात करने लगा हूं ना, बड़ी तवज्जो से सुनो, सुनियो, अपना कीदा याद रखो। अल्लाह ने महबूब को अथॉरिटी ये दी है। मैं चाहूंगा उलमा अगर कुछ बोलेंगे ना, सुकून बड़ा मिलेगा, क्योंकि ये स्टेज से असर पहुंचना है। अथॉरिटी ये दी है, ये बात जो पढ़ने वाले हैं ना, पढ़ने वाले उनको पता है, आप बोलोगे तो इन तक असर पहुंचेगा, ये नहीं जानेंगे। अल्लाह ने अथॉरिटी ये दी है, जिसके लिए चाहे जो चाहे हलाल कर दे, जो चाहे हराम कर दे।
अगली बात सुनो, जिसको चाहे फर्ज माफ कर दे। हाय हाय, एक बंदा आया जोर की बारगाह में, एक शर्त पे कलमा पढ़ूंगा, दो पढ़निया ने दो, पांच नहीं। मुस्लिम शरीफ की रवायत है, फरमाया तू कलमा पढ़ तो दो ही पढ़ लिया कर। अंदाजा लगा, ये मोता इमाम मालिक पढ़ो, हुजूर बैठे हैं। एक बंदा आ गया, मैंने अपनी बीवी के साथ ना जमा कर लिया रोजे की हालत में, मेरे नबी पाक अलैहि सलातो सलाम ने इरशाद फरमाया, फरमाया कि गुलाम आजाद कर, मैं नहीं कर सकता, इस्तेआत नहीं। मेरे अकल सलातो सलाम ने फरमाया 60 रोजे यानी रसूलल्लाह नहीं रख सकता, 60 मस्कीनों को खाना या रसूलल्लाह मैं नहीं खिला सकता। कायनात का कोई बंदा है चौथा हुक्म नहीं दे सकता, ये तीन ही हुक्म है, या गुलाम आजाद करे, या 60 मस्कीनों को खाना खिलाए, या 60 रोजे रखे, ये तीन ही हुक्म। मेरे हुजूर अली सलातो सलाम ने ये नहीं फरमाया जाओ अब तुम जानो रब जाने ना, फरमाया बैठ जाओ। इतने के अंदर खजूरों का टोकरा आता है, हुजूर फरमाते हैं वो किधर है जो कहता है मैं कुछ नहीं कर सकता था, फरमाया ये टोकरा लो जाके मदीने के गरीबों में बांट। कहता है या रसूलल्लाह पूरे मदीने में ना मुझसे बड़ा गरीब कोई नहीं, फरमाया जा आप खा घर वाले नु खवा, कफारा अदा हो जाएगा। ये समझना इस चीज को, ये चौथा हुक्म मुस्तफा ने बयान किया है, पूरा कुरान पढ़ो, चौथा हुक्म नहीं है, पूरा कुरान पढ़ो। हमने क्या समझ रखा, अल्लाह के बंदो जानो पहचानो कि हमारा ताल्लुक मुस्तफा से कैसा होना चाहिए। चौथा हुक्म कुरान में नहीं है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फरमाया खुद खा घर वालों को खिला, तेरा कफारा अदा हो जाएगा। रब ने जिब्रील को नहीं भेजा, वही नहीं भेजी कि महबूब चौथा हुक्म तो बयान किया नहीं, दिया क्यों है ना। उलमा फरमाते हैं चौथे अल्लाह की तरफ से वही का ना आना ये इस बात की दलील है, सोनिया जो तूने कह दिया है ना हमारा भी वही हुक्म है। मैं आखिर में सबसे आपसे ये कहना चाहूंगा, आप यहां पर आए हो ना खुदा का वास्ता है। वासफ अली वासफ ने लिखा, जिक्र हबीब अगर वसले हबीब का सबब ना ना बने तो घर जाकर सोचना मैंने जोर का जिक्र भी किया कि नहीं किया। जितने आयो नियत करके जाओ नमाज कजा नहीं होगी, जितने आयो नियत करके जाओ कुरान पढ़ेंगे। ये मेरी एक बात याद रखना, जितने आप यहाँ पे आके बैठे हो, मैं चूंकि हजरत यहाँ पे आखिरी मेरे जुमले हैं, अगर आप दीन के बागी हो ना, दीन के बागी हो, ये भूल जाओ कि आपका पीर आपको बख्शवा लेगा। ये मैं आपके सामने हकीकत बयान कर, बंदा कलाम करे मेरे सामने आके, याद रखना बाबा जी फरमाया करते थे गुनाहगार के लिए माफी है, गद्दार के लिए माफी नहीं है। यार कमजोरी रह जाती है लेकिन बंदा बागी बन जाए, समझ रहे हो मेरी बात को, बागी नहीं बनना। अगर तौफीक नहीं मिल रही रब की बारगाह में अर्ज करो या अल्लाह मैं गुनाहगार हूं मुझे तौफीक अता फरमा, या अल्लाह मैं सियाकार हूं मुझे तौफीक अता फरमा। और दूसरी चीज, आज वक्त है अपने महबूब अलैहि सलातो व सलाम की सुन्नतों पर अमल करने वाला बनो, नहीं तो याद रखना आपकी दास्तां तक न रहेगी दास्तानों। या आज मैं नौजवानों की जिंदगी देखता हूं, इनकी कुल कायनात ये चार चीजें हैं नौजवानों की, एक सोहनी लड़की, एक सोहना मोबाइल, एक सोहनी गाड़ी और ये माल पानी वाले दोस्त, ये चार चीजें इनकी कुल कायनात है। कौन इनको बताएगा कि इश्क मुस्तफा की गर्मी क्या होती है। मेरे पास यूनिवर्सिटी के नौजवान आते हैं, ये 2020 में ये जुम्मा पढ़ने आए थे, कभी आप आओ सियालकोट, सबसे ज्यादा नौजवान मेरे पीछे जुम्मा पढ़ता है, मेरे से ज्यादा इनकी कैफियत को कोई नहीं समझता। आज वक्त है इनको ला महफिलों के अंदर, ये मैं देख रहा हूं ना जवानों से ज्यादा तादाद तो 25 साल के, 30 साल वाले हैं, 35 साल वाले हैं, किधर के नौजवान, किधर आपको BSR वाले नजर आते हैं, कभी आपने तवज्जो की है। फिर हम कहते हैं यार वो लड़का जो मुंडा यूनिवर्सिटी नहीं जाता, वो जेल ही सुन के बन गया वे, किसने लाना था उसको महफिल के अंदर। खुदा के लिए ये मेरे हाथों की तरफ देखो,
जमाना छूट जाए रूठ जाए कुछ नहीं परवाह, जमाना छूट जाए रूठ जाए कुछ नहीं परवाह, न छूटे हाथ से दामन तुम्हारा या रसूल अल्लाह, न छूटे हाथ से दामन तुम्हारा या रसूल अल्लाह, और बरोजे हाश्र मेरे इस यकीन की लाज रख लेना, तुम्हारा हो तुम्हारा हो तुम्हारा या रसूल अल्लाह। मैं आपको पता, मैं आपको क्यों नहीं कह रहा मेरे नाल पढ़ो मेरे नाल इंज करो, मैं क्यों कहवा तुहानू, तुहाडा क्यों नहीं दिल करदा पिया। वासफ अली वासफ ने लिखा, जिक्र रसूल उस वक्त होता है जब हुजूर इजाजत देते। देखो ना, आपने भी कहा करो ना, था भी कहा कि जी हाँ करो, और मैं भी आखा करो करो, पता है आपको ये पूरी महफिल के अंदर एक आधा बंदा रोता नजर आएगा, सारे क्यों नहीं रोते, किसका दिल नहीं करता मदीने की याद में रोने को। वासफ अली वासफ को पढ़ो, है सूफी का कमाल दर्जे का था, उसने कहा आंसू भी उस वक्त आता है जब इजाजत मुस्तफा अता करते हैं। मैं अपने अपने जोक के लिए भी तो पढ़ना चाहिए ना, गुलामे अहमद मुख्तार यूं पहचान जाएंगे कि महशर में भी होगा इनका नारा या रसूल अल्लाह, कि महशर में भी होगा इनका नारा। अल्लाह अफगाना कबूल करे, मुझे यकीन जानो अगर वक्त होता ना, मुझे क्योंकि वक्त ऐसा था जो बस हाजिरी हुई मैंने आपको सुना दी, बस अल्लाह अफगाना कबूल फरमाए। दुरान गुफ्तगू कोई ऐसा कलमा कोई आपकी दिल आजारी हो अल्लाह ताला मुझे माफ़ फरमाए, सब ने मेरे से ज़्यादा अच्छा पढ़ा है। वाखिर उदावन अलहमदुलिल्लाह।